अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। ये जी पानी बहुत स्पीड से उतर रहा है। बहुत दिनों पे आए अपने पुराने पॉइंटों पे। ये देखें नोकी पे, इस जजीरे पे भी शिकार किया था। वहाँ पे मैंने तकरीबन 1.5 महीना शिकार किया था। आज इधर बैठूँगा, पानी बहुत स्पीड से उतर रहा है। नाइट लगाऊँगा। ये देखें जी हमारे पुराने से थी, आज बड़े दिनों के बाद आए हैं। ये भी वारिस शाह, काफ़ी भाई आएंगे इधर, अपडेट करेंगे इंशाल्लाह। रात को आए थे, पानी थोड़ा गहरा था, कोई 6-7 दाने लगे हैं तकरीबन। ये इधर पड़े हैं। ये इतनी अच्छी गेम नहीं है क्योंकि न्यू पॉइंट है ये देखें माशाल्लाह। ये कार्ड का सेटअप लगा हुआ है, जो भी अपडेट होगी आपको दिखाएंगे। चेक करें माशाल्लाह। ये एक चाल हो रही है फीडर पे, ये भी आपको चेक कराएंगे। ये देखें लाइव चाल हो रही है, लम डोर। उधर राड भी लगे हुए हैं। ये 1-2 लम डोरें लगाई हुई हैं। पानी बहुत तेज़ी से उतर रहा है। ये जी कोने लगी है। उधर राड की भी लाइव चाल हो रही है, वो देखें। ये देखें लाइव चाल लम डोर की हो गई थी, ये राड की हो गई है। चेक करें माशाल्लाह, खूबसूरत। ये हुक हो गया, निकाल के चेक कराते हैं। ये जी लाइव चाल खूबसूरत नारायण। चेक करेंगे सुबह सुबह का खूबसूरत मंजर, सफ़ेद शिकारी। ये जी स्टेंट लगाया था रात को। तकरीबन गेम आज इतनी अच्छी नहीं हुई, पर वो अल्हम्दुलिल्लाह 7-8 दाने हो गए हैं। पानी ज़्यादा गहरा था। ये हमारा पॉइंट था, उधर अली भाई बैठे हैं, उनको अच्छी गेम हुई है। ये देखें माशाल्लाह, खूबसूरत लाइव चाल हो रही है। आमी आमी आमी। ये देखें जी हुक हो गया। ये जी फीडर है, फीडर लगा हुआ है। वो आप चाहिए ना कैमरा बना लगी हुई थी, दिक्कत होगी। फीडर लगा हुआ है जी, देखें फीडर पे दाना हुक होगा। मुझे लगता है हुक हो गया है।
फीडर पे नारायण लगी है। वाह क्या बात है। ये देखें नारायण ने भी फीडर उठा लिया। क्या बात। पापा ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत जाल हुई है। ये माशाल्लाह निकाल के ये देखें चेक कराते हैं। ये बहुत सारा है। ये जी रिवर्स पूरे 8 हो गए क्लोज कर दिए। ये देखें कोई गेम आज इतनी अच्छी नहीं हुई है। आज नए पॉइंट पे आया था इसलिए चेक कराते हैं जो शिकार हुआ है। वरना आपको पता है मेरा शिकार जो है 25, 30, 40 दाने तक होता है। आज सब नारायणें लगी। ये चेक करें, ये नारायण का सारा साइज़ है। वो उधर भाई बैठा हुआ है, काफ़ी शिकारी भाई बैठे हुए हैं। उधर से नोकी से गेम हुई है कोई 15-16 दाने, या इधर पीछे से नाले से गेम हुई है कोई 15-16 दाने। बाकी आज शिकार की रिपोर्ट इतनी अच्छी नहीं है। देखें क्योंकि हम नए पॉइंट पे आए। यह जब पानी अप हो रहा था हम इधर शिकार करते थे, आज उतर रहा है फिर इधर आए। इतना अच्छा शिकार नहीं हुआ है, पानी इधर काफ़ी गहरा है अभी। चलो जो नसीब में है। दुआओं में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।